हेलो एवरीवन, लेट्स नो द मीनिंग ऑफ लाइटनिंग। लाइटनिंग का क्या मतलब होता है? लाइटनिंग मीन्स द फ्लैशिंग ऑफ लाइट प्रोड्यूस्ड बाय अ डिस्चार्ज ऑफ एटमॉस्फेरिक इलेक्ट्रिसिटी। फ्लैशिंग ऑफ लाइट प्रोड्यूस्ड बाय अ डिस्चार्ज ऑफ एटमॉस्फेरिक इलेक्ट्रिसिटी यानी बिजली का चमकना। आकाश की बिजली को हम लाइटनिंग कहते हैं। बिजली चमकने को हम लाइटनिंग कहते हैं। तड़ित भी इसको कहा जाता है। फॉर एग्जाम्पल, वी सॉ अ फ्लैश ऑफ लाइटनिंग। हमने बिजली की चमक देखी। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। थैंक यू फॉर वॉचिंग।